हमारे सलीम भाई है, ये टायर काटते हैं, नए टायर को पुराने टायर को नया टायर कर देते हैं। ये देखो, काटो भाई काटो। चौदह 25 का टायर है जेसीबी। जो टायर में नक्शी नहीं रहता उसमें नक्शी कर देते हैं। काटने का बताना पड़ेगा ना, पैसा लगता है, फ्री में थोड़ी काटते हैं। फ्री में काटेंगे क्या? तो कितना लेते हो? ठीक है। देखो टायर में ग्रिप आ गया, इधर बाकी है थोड़ा, यहाँ भी आ जाएगा। ये टायर की रिपेयरिंग अच्छे से हो रहा है। ये टकले टायर को नया कर देते हैं। ये इनके हाथ में कलाकारी है। और चाकू का भी है थोड़ा। चाकू ये है। हाँ, चाकू का कमाल देखो थोड़ा। बुड्ढे को जवान बनाते हैं। बुड्ढा भी जवान हो जाता है चाकू से। और यहाँ पे सब पुराने टायर रखे हुए हैं, सब होलसेल में है। इसको चाहिए लेके। हाँ, टायर चाहिए तो इधर आके लेके जाने का। और यहाँ पे पूरा खदान है टायर का। देखो 1020 के भी टायर मिल जाएंगे। ये देखो ब्रांड टायर है, ब्रांड MRF। टायर बहुत है यहाँ, पूरा सेकंड टायर है। हमारे सलीम भाई का जलवा है। ये छोटे बड़े टायर सब काटते हैं। ये देखो, अभी यहाँ पे तो टकला ही है, सेम ऐसी हो जाएगा इधर भी। अभी इनका चाकू चलने वाला है, देखो। एकदम मशीन की तरह चाकू है, ताकत बहुत लगती है। हाथ में पावर चाहिए। बस हो गया बात, बहुत लंबी हो जाएगी। कटिंग करने भी आना होता है। हाँ, कटिंग हो रहा है ना। पुराने टायर को नया कर रहे हो। शोरूम में बेचने हैं। हाँ, शोरूम में बेचने का। शोरूम में बेचेंगे क्या? अब कलाकारी का पैसा।
टायर कौन सा 14-25 14-25 जेसीबी का? काटने के लिए बहुत ताकत लगता है भाई। बढ़िया पीता है। हाँ? उससे पहले ना गर्मी से निकाला वो देखो से निकाल गया। नीचे से ऊपर देखो पूरा टायर काट डाले। पहले ये टायर टकला था, अभी देखो नया हो गया है। इसमें गुड्डी आ गया है। आगे है। हाँ अभी चलेगा ये अच्छे से। चाकू देखो चाकू कौन सा है? 14-25 ये काटने वाला चाकू है 14-25। धार बहुत है इसमें। फिर डबल धार। ये साइड का दिखाता हूँ, अभी बाकी है थोड़ा, अभी थोड़ा बाकी है। ये देखो ये टायर रिपेयर हो रहा है। मेहनत तो बहुत लगता होगा ना? सबके दरवाजा का है। ये हमारे सलीम भाई है, मुमरा में रहते हैं। मुमरा स्टेशन है ना, वहीं पे रहते हैं। वहाँ से इधर आते दहीसर मोड़ी टायर काटने। अच्छा करके अगर आपको टायर कटाना होगा तो सलीम भाई है, इससे कांटेक्ट करो, ये आपका टायर काट देंगे। नंबर तो टायर अच्छा काटते हैं। नंबर मिल जाएगा ना, नंबर डाल दूंगा मैं। टायर अच्छा काटते हैं। अगर कोई आपको पहचान का होगा, किसी को कटवाना होगा तो ये काट देंगे जाके।